मैं पहुंच जाइछु लुदु वाटरफॉल। हाँ हाँ एठी बहुत बढ़िया अच्छे देखिया पाई प्लेस बहुत बढ़िया प्लेस काम चली तथापि आम गोटे रिक्स नहीं कि आगू आगू बढ़लु बहुत बढ़िया जगह। मो साथी अच्छा अनादि भाई फगुआ भाई बहुत बहुत गभीर अच्छी जगह और रास्ता भी नहीं तो चिंता करूँ जीव कि जीवनी भाई रिक्सफुल वेरी रिक्सफुल। भ्यूटा गोटे देखु भ्यूर केते बढ़िया भ्यू ये Now you are asleep now. How? That's very बहुत पानी होती कम और कितने दिए घंटे के 30 दिए ସେଇଠିକି ଯିବା ଜାଣିଲୁ ତୁ ସେଇଠିକି ଯିବା चलना भाई जड़े कहले आर तले गोटे बढ़िया सीन अच्छे देखा पहाड़र बढ़िया सौंदर्य आम मैंने बाहर बर्तमान प्राकृतिक सौंदर्य फगुआ भाई मु अनादि भाई ये भाई जन आमको बतैले तले अच्छी गोटे बढ़िया बढ़िया जगह। जापारि हाँ धीरे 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 मत जावाक हम धीरे धीरे कैमेरा ऑफ कर फगु धीरे धीरे ओ नो देख आग देख जाइब तो देख जगह तो ठीक अच्छे चलु ए कैमेरा बंद करुँची। हाँ बर्तमान आम गोटे गोटे बाड़ी नहीं जाइचु ठेंगा जहाँ को धरिकी जावाक आमको सुविधा होती अनादि भाई गोटे नहीं मु भी गोटे नहीं यार को एमती रास्ता तलटा यहाँ गला ये भी आम आसिलु यहीपटे ठीक अच्छे चलो वाह क्या व्यू है। गाड़ीटा धरी वाह बहुत बढ़िया सीनरी अच्छे जल सतरे ये देखो पानी वीडियो ना ऑडियो देखो बढ़िया बहुत बढ़िया ओ नेचुरल प्लेस सतरे प्राकृतिक पूरा परिवेश माने जिनस को सहज बुली हेनी जगह को मैंने भाभी नथलु जे गोटे एमतिया जगह थी भितर आम से पहुँचू जहाँ हूँ साहस करके आसीचु तो बाट आउ टे भितर जा चलतु अनादि भाई साहस दियो चल ठीक अच्छे ये बड़ी बढ़िया दृश्यटा चलो
पूरा पहाड़िया छोट रास्ता पूरा धीरे धीरे जावा पड़ुची पछपटे ये रास्ता दे आम आसिलु लुदु एटा लुदु वाटरफॉल जोटा कि कंधमाल जिले में बहुत बढ़िया प्राकृतिक परिवेश समस्त अनुरोध आमर ओडिशावासी मैंने ये जगह थोड़ा आसी देखु बहुत बढ़िया प्राकृतिक जगह आमर ओडिशा रे एमतिया प्राकृतिक जगह अच्छी जोटा कि बहुत लोग जानी पारना चलीचु आम अन्नदी भाई आगे आगे चलते पूरा जंगल जंगल भितर को हम पूरा पड़े आसु हाँ भगवान तुम कौटी गल हाँ ये रास्ता देखते अन्नदी भाई आगे आगे जाऊँगी मैं पछे पछे अच्छे पछरे मोर ये रास्ता आगू बढ़िली देखते कितने बढ़िया व्यू ओ वाओ ब्यूटीफुल व्यू बहुत बढ़िया अनादी भाई बर्तमान फसी जाइए अनादी भाई फसी जाइए केमती जी धीरे धीरे अनादी भाई पूरा धीरे धीरे रिक्स दरकार नवा दरकार नहीं धीरे धीरे ओनली अनादी भाई हाथी थे भितर हाथी ये हगिच देखा जना पड़ी देखी पाइल आउरी भितर जा देखो फगुआई तल तल खसीगला अनंद भाई भी चलले हाँ अरे हगी जा देखिक से पड़ी कि से अच्छी हाँ बा कौटी कौटी हाँ बा ये हाँ हाँ हाथी कहीं आसुन था कहीं आसुन था अरे कहीं जापार ठीक से हाथीर गोबर कि ना लगुच गोटे हाथीर बोली कंधमाल तो हाथी अच्छा आगे आगे जाऊँगी रास्ता पक्ष रास्ता अरे जाऊ जे गला बेलू जापरि हाँ रास्ता पाइबा देखिकी जा हाँ ए फगुआई अरे आसला रास्ता पाइबा ना पुणी कौटे पड़े देख से भी पूरा कष्ट वाह नो
ए चलो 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 ଆଉ ଆସିଲେନି ଆଉ ପଛକୁ ଯିବାନି ଚାଲ ଚାଲ ଏତେ ପରିଶ୍ରମ କଲେଣି ଆଉ ଛାଡ଼ିବା କାହିଁକି ଆଉ ଏଠି ବାଟ ତ ହଁ ମିଶନ ପୁରା କରି ଯିବା ତ ଠିକ୍ ଅଛି ଚାଲନ୍ତୁ ଭାଇ ଯାଉଛି ପାହାଡ଼ ଗୋଡ଼ ଖସିବାର ପ୍ରବଳ ଭୟ ଏଇଠି ଆଜ୍ଞା ହଁ ମୁଁ ଆସୁଛି ଯାଇ ହେବ ସେଠିକି ହଁ ବଡ଼ ଆଖି ଦେଖେଇବି ଏଠି ଯାଇକି ତଳକୁ ଯାଇକି ଆସିବେ अरे हम पूरा धीरे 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 रिक्स नंबर नहीं हाँ मतलब रिक्स नंबर नहीं जी हो से ନା ନାଇଁ ନାଇଁ କୋଉଠି ପାଣିଟା ଦେଖାଯିବ घंच जंगल हाथी न आसुव बोली किसी माने ना या भितर हाँ हो गई जाई जाओ देखला हो गई घर चलिए रेस्ट नहीं करी नो निहाती गोटे बढ़िया जिनस किंतु एत रिक्स नवा कथा नुहे तो इनके अब डेंजर जोन वाओ हाँ निश्चिंत चलो आसीगला आम तो तले पाखापाखि पहुँचवा हो गले नो कूल कूल slowly please no फंस गया रे वाओ आम बर्तमान बहुत तलू पलि आसु पहाड़ पूरा झरणार शेष मुंडे माने झरणार पूरा जो देखा कथा एक्चुअली व्यू पॉइंट रे पहुँच जाइए बर्तमान हाथ बाड़ी भी मोर अच्छी बाड़ी की मैं साथी नहीं कि आसी हाँ वाओ नो वाओ देखु बहुत परिश्रम होती यहाँ पे आम बहुत परिश्रम करके आसलु परिश्रम फल भी पाइचु तो माने आसवा किंतु बहुत रिक्स फिर भी वाह ओ नो ये हमें बहुत ऊपर आसचु हाँ रेडी
हाँ पोजिशन पर चलो एठी उठिया आ जानी पोजिशन पोजिशन हाँ? पोजिशन एट सब पोजिशन नहीं रेडी ओ ସେଇଠିକି ପିଲାମାନେ ଦେଖୁଛନ୍ତି ସେଇଠି ଦିଟା ଟୋକାଟୋକି ହଉ ଆମେ ପୁଣି ଚାଲିଲୁ ଉପରକୁ ଖସଡ଼ା ହେଇଛି ସବୁ ଏଇଟା ଖସଡ଼ା କେମିତି ଆଉ ଥରେ ଆମେ ଉପରକୁ ଉଠିବା ପାଇଁ ଚାଲିଲୁ ଧୀରେ ଧୀରେ ଆଗରେ ଅନାଦି ଭାଇ ମଝିରେ ଫଗା ଭାଇ ସବୁବେଳେ ପଛରେ ମୁଁ ଚାଲିଛି ପଛରେ ୱାଓ କ'ଣ କହିଲ ହଁ ଏ କେଉଁ ପଟେ ଆସିଥ ଦେଖ ଆଗ ହଁ ଏଇଠି ସେପଟେ ଆସିଥିଲ ନା ଏପଟେ ପୁଣି ଆସି ପହଞ୍ଚିଗଲୁଣୁ ବହୁତ ଉପରେ ଏ ତଳେ ସବୁ ଛାଡ଼ିକି ଆସିଲୁ ଆମେ ଏବେ ଯେଉଁଠି ଥିଲୁ ସେଇଠି ଏବେ ଚାଲିଲୁ ଉପରକୁ କ'ଣ ହେଲା ଚାଲ ରେଡ଼ି ଜୟ ବଜ୍ରମାଲି ବହୁତ କଷ୍ଟ କିନ୍ତୁ ଆମେ हेलमेट का रोड करू ପଡ଼ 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 हेलमेट गाड़ी वाला ହଁ ହଁ ଯାଅ ए तळे पड़ची ହଁ ହଁ ଗଳି ପଡ଼ିଲା ତଳକୁ ଚାଲ ଧୀରେ ତଳକୁ କେତେ ତଳକୁ ଆମେ ଯାଇଥିଲୁ ଅନୁମାନ କରିପାରୁଥିବେ এই ଜାଗା ଯାଇଥିଲୁ ଆଗକୁ ପଳେଇଲେଣି ମୁଁ ଯାଇନି ଆଉ ଦେଖିବୁ ତଳକୁ ଆଉ ଯିବା ବଳ ଅଛି ହଁ ଏ ବାଡ଼ି ବୋଧେ ଆମେ ଏଇଠୁ ନେଇଥିଲେ ରଖିଦିଅ ଆଉ କାହାର କାମ ଲାଗିବ ଆମେ ହଁ ବାଡ଼ି ରଖିଦିଅ ଓ ଆମେ ଏତେ ଶୀଘ୍ର ପଳେଇ ଆଇଲେ ହଁ ଓ ଭିଉ ଓ ଆମେ ଦେଇ बी केयरफुल प्लीज ओ ଦେଖନ୍ତୁ ହଁ ଆମେ ଯେଉଁ ପଏଣ୍ଟରୁ ବାହାରିଥିଲୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ସେଇ ପଏଣ୍ଟରେ ପହଞ୍ଚି ଯାଇଛୁ ଏଇ ଭ୍ୟୁରେ ଆମେ ଯାଇକି ଆସିଲୁ ଏଇଠୁ ବହୁତ କଷ୍ଟ ଥିଲା ତଥାପି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ରୋମାଞ୍ଚ ମଜା ପାଇଲୁ ଆଉ ଆମର ଓଡ଼ିଶାବାସୀଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କରୁଛୁ ସେମାନେ ବି ଆସନ୍ତୁ ଦେଖନ୍ତୁ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ପ୍ଲେସ୍ ବଣଭୋଜି ପାଇଁ ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଅଛି ସ୍ପେସ୍ ଅଛି ଏଠି ପିଣ୍ଡି ଅଛି ସବୁ ଆହୁରି ରାସ୍ତା କାମ ଚାଲିଛି ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ଚାଲିଛି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଜାଗା ୱାଓ ଭେରି ବ୍ୟୁଟିଫୁଲ୍ ଭିଉ ଯେଉଁଟା କହୁଛନ୍ତି ଆମର ଦ୍ୱିତୀୟ କାଶ୍ମୀର ଏଇଟା ବୋଧେ ହଁ ମୋତେ ଟିକେ ସେଇଠି ଧରି ନେବା ରହିଥାଉ ଆଉ ବଳ ନାହିଁ ମୋର
ଅନାଦି ହେଇ ହଗ ଭାଇ ମୋତେ କିଏ ନେବ ଇଆଡ଼େ ବି ଆଉ ଗୋଟେ ଭ୍ୟୁ ପାଇଁ ଯାଉଛୁ। ଏଠି କିନ୍ତୁ ପାହାଚ ଅଛି ଯିବା ପାଇଁ, ସେଇଟା ବି ଧୀରେ ଧୀରେ କାମ ଚାଲିଛି, ସରିଯିବ। ଏଠି ବି ବଣଭୋଜି ଚାଲିଛି, ଆସର ଚାଲିଛି। ଆଉ ବହୁତ ପ୍ରାକୃତିକ ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟ। ଆସନ୍ତୁ କନ୍ଧମାଳ ଜିଲ୍ଲା ଲୁଦୁ ୱାଟରଫଲ୍। ଏଇଠି ଭାଇମାନେ ବଣଭୋଜି ବି କରୁଛନ୍ତି। ଦେଖନ୍ତୁ ଆମେ ଯାଉଛୁ ଭ୍ୟୁ ପଏଣ୍ଟକୁ ପୁଣି ଆଉ ଥରେ। ୱାଓ ହାଟେ ଭ୍ୟୁ ଭେରି ନାଇସ୍। वाओ पुणी भी आम बुलिकी आउ गोटे भी पॉइंट पाखे पहुँची जाइए। वाओ वेरी ब्यूटीफुल। वाओ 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 कंधमाल जिला। वाओ नो नो